हेलो गाइज, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ये वाला जो क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड है इसके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। Innovative invention with you, where creativity meets technology. तो गाइज, इस एम्पलीफायर बोर्ड का मॉडल नंबर है TPA3116D2 क्लास डी एम्पलीफायर। तो इसका जो यहाँ पर जो थ्री टर्मिनल देख रहे हो, यहाँ पर ये दोनों टर्मिनल स्पीकर के लिए। यहाँ पर आप दो 50 वाट का स्पीकर यूज कर सकते हो, और यहाँ पर जो ये टर्मिनल है ये सबवूफर के लिए। यहाँ पर आप 100 वाट का एक सबवूफर यूज कर सकते हो। और यहाँ पर जो ये 3 पोटेंशियोमीटर है, ये दोनों है वॉल्यूम कंट्रोलर, और बीच में जो है ये बेस कंट्रोलर। और इसको ऑडियो इनपुट देने के लिए 2 सेक्शन है। पहले वाला ये जो 3.5 mm का जैक है, और यहाँ पर एक वायर कनेक्टर भी है। यहाँ पर आप ऑडियो को इनपुट देख सकते हो। और पावर देने के लिए यहाँ पर 2 टर्मिनल है। पहले वाला ये वाला वायर कनेक्टर, और दूसरा ये जैक। यहाँ पर भी आप 12 वोल्ट से लेके 24 वोल्ट तक पावर दे सकते हो। 24 वोल्ट पर ये प्रॉपर वर्क करता है। तो अब हम इसका जो कनेक्शन है वो देख लेते हैं। तो गाइस, हमारा जो कनेक्शन है ये कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर मैं फिलहाल के लिए एक 40 वाट का स्पीकर और एक 60 वाट का एक सबवूफर यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं स्पीकर का जो कनेक्शन है कर लिया है। यहाँ पर स्पीकर का टर्मिनल है, और ये सबवूफर एक लगा दिया है यहाँ पर। तो अब हम इसको टेस्ट करेंगे। और पावर देने के लिए मैं यहाँ पर यूपीएस का जो ट्रांसफार्मर होता है 12 वोल्ट का, इसका उपयोग करूंगा। तो इसका भी टेस्ट करते हैं। तो पहले मैं इसका पावर देता हूँ। ऑक्स केबल को मैं मोबाइल के साथ कनेक्ट कर दिया। अब हम म्यूजिक प्ले करेंगे। तो गाइस, आप देख सकते हो इसका जो बेस है बहुत ही अच्छा है। आप भी ये जो एम्पलीफायर बोर्ड है इसको खरीद सकते हो। इसका जो बाई लिंक है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। ये दोनों टर्मिनल से आप वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हो। तो गाइस, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। और ये एम्पलीफायर बोर्ड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग।